सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम हिमानी रावत और मेरे गांव का नाम जोगड़ी। तो हो गई नए दिन की शुरुआत और नए ब्लॉग की शुरुआत। तो आज ब्लॉग की शुरुआत हो रही है सवेरे 10:30 बजे से और यहाँ बोलते हैं बड़े ढोंडा। तो अभी हम जा रहे हैं खेत में हरा घास के लिए। और यहाँ ना ये नीचे नई आंगनबाड़ी बनी है, पर अभी तो इसमें काम तो हो गया, पर अभी कुछ नहीं हुआ, मतलब बना है बस है। और अभी हमारी तैयारी है खेत में जाने की। और पीछे से दीदी और भी आ रहे हैं और ये बड़े बड़े आम के पेड़। तो अभी तो उनको कोई नहीं पूछता, पर मई जून में ना इतने भयंकर आम तो लोग इनके नीचे ऐसे बैठे रहते हैं। और धूप भी अच्छी खासी आ रखी है और मेरी तबीयत तो वैसे बिल्कुल ठीक नहीं हो रही, खांसी हो रही बहुत ज़्यादा। दवाई भी लाई मैं श्रीनगर से। तो नाश्ता पानी तो हमारा सब कुछ हो गया है। तो यहाँ पे दीदी जी जा रही है गोबर फेंकने के लिए इस टाइम सुबह सुबह बाड़ा काटने। अच्छा जा रही हो आप? खेत जा रही हूँ। बाघ कदरी जब हल्ला करना तो तुम रात में आजकल यहाँ ना अंदर इतना बाघ आ रहा है, बहुत भयंकर। तब अंदर आओ चुपड़ी एक भी तो उन्हें चला अदा चुपड़ी बड़ी की हरल मारे ओंदा आजकल ना बाघ का इतना आतंक फैल रखा है। अंदर चुपड़ी तो ऐसा आ रहा है बाघ, तो रोड में घर ना सभी रोड के साइड जा रहा है बाघ। हमारे तो गांव में है घर, यहाँ रोड के साइड तो ऐसा आ रहा है बाघ। अरे वो बोले गाड़ी मिल जाए तो गाड़ी में और बोली गाड़ी बाग हाँ, बाघ को गाड़ी मिल जाएगी तब कहाँ जाएगा वो, श्रीनगर। और ये चोपड़ी खोला और ये चौरा खोला और बहुत अच्छी खासी धूप आ रखी है आज तो अभी हम अंदर में। और आजकल यहाँ बाघ इतना आ रहा है ना कि बहुत ज़्यादा। देखो आज तो मौसम बहुत अच्छा हो रखा है। कल तो बस अंधेरा हो रहा था पर बारिश नहीं आई और आज मौसम इतना अच्छा हो रहा है। ये है हमारा स्टेशन, यहाँ से बैठते हैं हम गाड़ी में। तो हम जा रहे हैं सारी में, जहाँ हमने गेहूँ मसूर और जौ बो रखे हैं। तो वहाँ से लाएंगे हम आज हरा घास और थोड़ा बहुत भीमल। आज कहीं नहीं जा रहे क्योंकि आजकल कहाँ जाना, घास भी जंगलों में भी आग वो क्या है नहीं, घास लकड़ी बहुत कम है। तो आज हमने बोला कि चलो सारी में चलते हैं। तो दीदी और है मेरे साथ है। और आज तो मौसम बहुत अच्छा हो रहेगा, पर मेरी खांसी जुकाम तो बिल्कुल ठीक नहीं हो रही। बहुत परेशान हो गई मैं यार दगड़ियों, क्या करना। तो अभी बैठ रखे हैं मैं यहाँ पे टंडोली में। तो अब पलाएंगे हम दरांती। और देखो अभी धूप आई थी और अब अंधेरा हो गया। आजकल क्या हो रहा है? आज तो बरखानो पहले कल हम घास के लिए गए थे तब क्या हुआ? घास लाए हम साथ हुई तब और आज आए हम हरा घास के लिए। आज आए हम हरा घास के लिए, पर आज बारिश आने वाली है। अभी यहाँ पे बैठे हम। आज तो हमारे साथ एक नया सदस्य है, वो पीछे है। उनको तो बस शर्म आती है वैसे भी। तो यहाँ पे अभी दरांती पलाएंगे, पर धूप भी चली गई। पता नहीं क्या हो रहा है आजकल, बारिश तो आ नहीं रही पर अंधेरा अंधेरा हो रहा है। और हम सबको ना खांसी जुकाम लगी है थोड़ा बहुत। पहले इनको हुआ, तब उनको हुआ, तब मुझे हुआ। वो तो अभी फिलहाल ठीक है, वो पीछे वाली दीदी उनको तो कुछ नहीं हो रहा, पर हमें तो बहुत खांसी जुकाम लग रही। हाँ ये तो हो गए ठीक। इन्होंने फैलाया हम पे, हमने पहले फैलाया उन पे तब हम पे। छोटो बच्चों में आए पहले तब हमारे पास भी आ गया ये वायरस यही लाए। तो चलो तब अब चलते हैं हम खेत में और देखते हैं कुछ होगा हरा घास या नहीं होगा। और मौसम तो इतना खराब हो गया ना, ये देखो उधर गांव साइड धूप लगी है और यहाँ सारी में इतना अंधेरा हो गया जैसे कि ऊपर से बारिश आने वाली होगी। और इतनी ठंड लग रही ना आजकल, तो पता नहीं क्या हो रहा है। ये देखो इतना अंधेरा हो गया, ठंड भी लग रही और वहाँ गांव साइड धूप लगी है।
और यहाँ से ना कोई यहाँ जाएगा, कोई ऊपर जाएगा और कोई ऊपर जाएगा। यहाँ से हम सब अलग अलग जाएंगे। तो यहाँ से ये दोनों ऊपर जाएंगे और हम यहाँ जाएंगे, यहाँ पे टंडोली। और यहाँ लोगों के ना ये सरसों भी हो गया, गेहूँ हो गए, ये देखो कितनी अच्छी हो रही है। और ये मसूर की दाल खा रखी है गाइस आपने, ये देखो पहले। ये देखो ये दोनों ऊपर जाएंगे और हम यहाँ जाएंगे। यहाँ देखो अब तो फसल भी हो रही है तैयार। सरसों हो गया, मसूर हो गई। डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में, बादलों की ओढ़ के ओढ़नी वादियां गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। तो अभी ये सरसों है ना, तो हम इनको गाय के लिए निकालेंगे, क्योंकि ये छोटा है तो या तो हो भी नहीं पाएगा, क्योंकि अब तो जिसको होना था उस पर तो फल आ गए। तो ये तो इसको हम छोटा छोटा गाय के लिए ले जाएंगे हरा घास। और दीदी तो निकालने लग गई। थोड़ा हम हरा घास निकालेंगे और थोड़ा भीमल काटेंगे ना। वैसे कुछ सरसों लैया का काम आ जाता है, वो सरसों का हमारे लिए और कुछ गायों के लिए। तो निकालते हैं घास हरा हरा। अभी हमने थोड़ा बहुत सरसों भी निकाल दिया गाय के लिए हरा हरा। तो अब काटते हैं भीमल। और यहाँ इतनी ठंड लग रही ना, ठंड में तो जुकाम और ज़्यादा लग गई, खांसी भी। चलो तब भीमल का कौन जाएगा पेड़ में? तभी मैं पहले भीमल काटती हूँ। तो ये है भीमल का पेड़। कैसे जाऊंगी मैं इसमें? यहाँ देखो पहले भाई, कैसे जाऊंगी मैं इस पेड़ में? तो अभी टाइम हो रहा 12। तो हमने कर लिया अपना बोझ, थोड़ा भीमल काटा और थोड़ा घास निकाला। तो अब चलते हैं घर। और जो दो दीदियाँ ऊपर गई हैं वो भी आ रही हैं। और दीदी मैंने गाली बिठ गई। और मुझे ना फिर से बुखार आने लग गया। बुखार भी ना टाइम टाइम पे आ रहा है। और यहाँ तो बहुत ठंड है, तो खांसी जुकाम तो थी, पर टाइम टाइम पे बुखार भी आ रहा, ठीक नहीं हो रहा यार जी। तो चलते हैं अब घर। चलो तब चलो चलते हैं घर। और अब फिर धूप लगी उसी, यहाँ तो नहीं आती धूप। यहाँ तो इधर वो है ना, क्या सिलड़ा, यहाँ सिलड़ा बोला था कि जहाँ धूप आती नहीं, उधर तो फिर धूप आ रही है जा रही है। तो चलो चलते हैं घर। तो अभी टाइम हो रहा 1। तो मैं आ गई गौशाला में और गाय बच्चों को भी घास दे दिया। तो उनको तो बाहर बाद में निकालेंगे, क्योंकि धूप लगी है बहुत बहुत ज़्यादा, 2-2:30 बजे। और धूप भी बहुत अच्छी लगी है। और मेरे तबीयत ना बिल्कुल ठीक नहीं हो रही यार। उसी टाइम ठीक हो रही, उसी टाइम पता नहीं, बुखार तो है सारा टाइम टाइम पे, और दवाई से भी कुछ नहीं हो रहा। चलो चलते हैं अब घर। हार्दिक की दादी तो घर में है। और अभी तो मौसम बहुत अच्छा हो रखा है। वहाँ तो इतनी ठंड थी ना, तो अभी तो यहाँ धूप लगी है। चलो तब चलते हैं घर। तो अभी टाइम हो रहा 1:30। तो हम जा रहे हैं खाना खाने के लिए, क्योंकि किसी के घर खाना है। और इसमें लाऊंगी मैं अपने सास और ससुर जी के लिए, क्योंकि किसी के घर बरसी है, तो बरसी का खाना लाना है। और दीदी और भी आ रहे हैं। चलो आओ तब जल्दी जल्दी खाना खाने के लिए। और मेरी तो वैसे तबीयत ठीक नहीं है, पर सासू जी ने बोला कि तुम जाओ और मैं घर में रहूँगी हार्दिक के साथ। और मौसम के तो क्या बोले, यहाँ देखो धूप आ रही है जा रही है।
तो अभी चलते हैं भात खाने के लिए, बरसी का भात खाने के लिए, बरसी का भात खाने के लिए। चलो तब है। तो अभी आए हम, अंदर खोला और खाना ना यही है अंदर ऊपर, जहाँ हम राशन के लिए जाते हैं सोसाइटी में, वहाँ बोलते हैं कूली। तो आज वहाँ जाना है खाने के लिए, अंदर ऊपर, ठीक है, सबसे ऊपर है इनका घर। तो अभी आ गया हमारा खाना। ये देखो, हेलो हेलो, ये देखो कैसे हो रहे पकौड़ी। ये देखो कितने बड़े बड़े गप्पे मार रहे हैं यहाँ पे। कैसा हो रहा है? अच्छा है अच्छा। रेट है, किसने पिया? आपने कितना पिया? 4 कटोरे रेट है पी दिया इन्होंने। तो अब लास्ट में आ गया ब्रह्मभुज। तो अभी थोड़ी देर पहले आ गए थे हम खाना खा के, तो अब थोड़ा आराम किया क्योंकि मुझे ना थोड़ा थोड़ा बुखार आ रहा, तब दवाई खा ली। तो अब तो टाइम भी हो गया, तो अब जाती हूँ मैं गौशाला, और तब जाऊँगी गोबर डालने के लिए। हार्दिक है अपनी दादी दादा के साथ टीवी देख रहा उधर। क्या करना यार, आजकल तो गोबर डालो खेतों में, क्योंकि हल लग रहा है ना आजकल। तो चलो चलते हैं। अभी मैंने गाय बच्चों को घास भी दे दिया और बाहर भी निकाल दिया। तो अब मेरी ड्यूटी है गोबर डालने की खेतों में, आजकल तो यही ड्यूटी लगी है। और मौसम की तो क्या बात करनी, बारिश आने वाली है। देखो पहले, आजकल तो गोबर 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 हो रखा है गौशाला में। चलो चलते हैं। अरे हमारी ठुमरू खा रही है अभी घास। मेरे उत्तराखंड में डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर, मेरे उत्तराखंड में बादलों की ओर के ओढ़नी वादियां, गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। हो पिजोरे मेरे पहाड़ को, हो पिजोरे मेरे पहाड़ को, ठंडो पानी ठंडो पानी ठंडो पानी ठंडो पानी। अब काट लिए मैंने बाड़े, कर दिया इकट्ठा। ये देखो अब अच्छा लग रहा है ना। तो जब ये सूख जाएंगे तब लगाऊंगे इनमें आग। और गोबर तो जब हमारा हल, अभी तो नहीं लग रहा हमारा हल, जब हल लगेगा तब बराबर के खेतों में डालना है गोबर। जब ये सूख जाएंगे तब लगाएंगे इनमें आग। ये देखो लोग भी आ रखे हैं गोबर फेंकने के लिए, और मौसम तो इतना भयंकर हो रखा है। और ये है सुराल गांव के खेत, वहाँ भी लोग गोबर डाल रहे हैं और ये हल लगा रहे हैं। चलो तब चलते हैं घर। तो ये देखो लोग भी लगे हैं अपने खेतों में गोबर डालने में। कब है यहाँ हल? 3 दिन बाद है। तो इन्होंने तो डाल दिया बराबर गोबर। ये बाड़े बहुत दिक्कत होती है जब ये ना देखो, ये लंबे लंबे इनके लिए बोलते हैं ऊपर बीटा। तो बहुत दिक्कत होती है क्योंकि ऊपर वाले भी जब जहाँ तक हाथ पहुँचेगा तो वहीं तक तो काटेगा, और नीचे भी, नीचे वाला भी वहीं तक काटेगा जहाँ तक हाथ पहुँचेंगे। तो बहुत दिक्कत होती है इनमें। तो दीदी बोल रही है कि ये हम कैसे काटेंगे, पर ऊपर वालों ने भी उतना ही काटा है जितना उनका हाथ पहुँचेगा। तो उसने भी उतने ही काटे। चलो तब मोनिका घर, मोनिका ने तो लगा दिया अपने पुणे में, आगे देखो खेत में। और चलते हैं अब घर। आज कहाँ थी गई? आज तुम हमारे साथ नहीं आई, कहाँ गए थे आज? आज उसके मज़े आ रखे थे। और ये गए थे बाज़ार
श्रीनगर घूमने के लिए। अभी हमारा खाना हो गया और अब आ गए हम कमरे में, और आज इतना ही था ब्लॉग में। और यार दोस्तों भी वो क्या तबीयत भी ठीक नहीं हो रही, उसी टाइम बुखार आ रहा जा रहा और खांसी जुकाम तो लगी है। तो आज इतना ही था ब्लॉग में, और आज का दिनचर्या मेरा यही था। तो इस ब्लॉग को यहीं पे करते हैं। अगर आपको पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ कल एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक शुभ रात्रि, बाय बाय।